अरे चचा हट जाओ, 15 अगस्त की रैली आ रही है, हट जाओ। पी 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 पी, भारत माता की जय। अरे कहाँ गया इसका ड्राइवर? 15 अगस्त के प्रोग्राम में जाना है। ड्राइवर साहब कौन से खोपचे में हो? भैया मुझे चलाना आती है। अबे तो चलाना फिर। ए चिंटू उठ, प्रोग्राम में जाना है, चल। मैं नहीं जाऊँ, वहाँ लड़कियाँ नहीं आएगी। अरे आएगी, वो भी एकदम फटाका बन के। चल चलो चलो जल्दी से ध्वजारोहण करो। अरे विधायक जी जल्दी करो। हाँ बस हो गया। भारत माता की जय, वंदे मातरम। भाइयों देश को तो आजादी मिल गई, लेकिन मुझे मेरी पत्नी से आजादी दिला दो। क्या बोला?